वेलकम टू हेल्थ केयर एट होम। हमारी एक दर्शक है दमयंती नागपुर से। इन्होंने लिखा है कि इनके दादाजी हैं, उनकी उम्र काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है और वो रात भर खांसते रहते हैं। उन्हें खांसने की बहुत प्रॉब्लम है, खांसी की बहुत प्रॉब्लम है और कई तरह के ट्रीटमेंट लिए हैं लेकिन उनको फ़ायदा नहीं कर रही है। तो कोई उपाय बताएं। देखिए, अगर बुजुर्गों में खांसी की प्रॉब्लम है और वो ट्रीटमेंट से ठीक नहीं हो रही है तो उसका एक बड़ा आसान सा उपाय मैं आपको बताता हूँ। सुनने में अजीब लगता है कि ये इससे ठीक होगा कि नहीं होगा, लेकिन सर्दियाँ ठीक होता है। आपको क्या करना है, 5 छुहारे लेने हैं और 5 छुहारे लगभग 1 पाव दूध, 250 ग्राम गाय के दूध में भिगो के रखते हैं और उसके बाद सुबह उस दूध को अच्छी तरह से आपको उबाल लेना है। इसको उबालने के बाद क्या करना है, छुहारे थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे तो छुहारे की गुठली निकालकर छुहारे को अच्छी तरह से चबा चबा के खा लेना है और ऊपर से वो दूध पी लेना है। दूध में आप चाहें तो मिश्री मिला सकते हैं या दूध को हल्का गुनगुना करके शहद भी मिला सकते हैं उसमें। और ये छुहारे के दूध का जो आप प्रयोग करेंगे तो जो बुजुर्गों को जिनकी खांसी की प्रॉब्लम दूर नहीं होती है, जिनकी खांसी ठीक नहीं हो रही होती है, उसके लिए ये बहुत फायदा करता है। और ये जो छुहारे का दूध है ये उनके शरीर में काफ़ी शक्ति का भी संचालन करता है, उनके लंग्स के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो इससे जो खांसी, पुरानी खांसी, बुजुर्गों की जो खांसी है जो ठीक नहीं होती है वो इससे ठीक हो जाती है। इसके अलावा एक प्रयोग आपको और करना है, 1 ग्राम काली मिर्च का पाउडर, 1 ग्राम सौंठ का पाउडर, इसमें थोड़े से गुड़ में इन दोनों को मिक्स करके एक गोलियां बना लें, छोटी छोटी सी गोलियां बना लें। 1 ग्राम काली मिर्च पाउडर, 1 ग्राम सौंठ का पाउडर और थोड़ा सा गुड़, इतना सा गुड़ ले लें और उसकी 3 गोलियां बना लें और दिन में 3 बार ये गोली उनको चूसने के लिए आप दें। आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपके दादाजी की जो खांसी की प्रॉब्लम है वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो खाना बिल्कुल आसान उपाय। बाकी हमारी कामना तो यही है कि आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें और हमसे मिलते रहें। थैंक यू।